बाकी सब तो अपन कर ही लेंगे। और ऊपर उठा दे हल्का सा ना, तो कुत्ते की तरफ खोलेंगे। बस है भाई ईयरबड्स ही है। थैंक यू अमेजॉन। बाकी जो पैकिंग तो भारी है, रुके रहे। अढ़ाई सौ और क्या लेगा, 250 भी डाला था इसका। पट्टी बना दी है सारे लोग। बंद कर दे अभी।